नाम है स्वामी ओमकारानंद सरस्वती और मेरा सन्यास ऋषिकेश में गंगा के तट पे कैलाश आश्रम में हुआ वह कैलाश आश्रम जहाँ स्वामी विवेकानंद स्वामी शिवानंद और स्वामी रामतीर्थ और पता नहीं कितने कितने महान महान सन्यासी साधुगण वहाँ पे रह करके ज्ञान विज्ञान का अध्ययन किया और पूरे विश्व विख्यात हो गए उसी आश्रम में मुझे भी रहने का मौका मिला और हमारे गुरुदेव हैं परम पूज्य स्वामी दयानंद सरस्वती जिनका आश्रम ऋषिकेश में ही है जो आर्ष विद्या पीठम के नाम से जाना जाता है और एक और कोम्बिटूर में भी है आर्ष विद्या गुरुकुलम जहाँ से मेरा अध्ययन हुआ और अल्टीमेटली ऋषिकेश कैलाश आश्रम में सन्यास आश्रम में दीक्षित हुआ यह दिल की बात आज आपके सामने सुनाई जा रही है हमारे पीएम साहब मन की बात सुनाते हैं और साधु सन्यासी के मुख से आप दिल की बात सुनते लोग कहते हैं ऐसी बात कि भाई मन पर मत चलो दिल पे चलो लोग ज्ञान की खोज में भटकते हैं बन बन परंतु यहां आने के बाद मुझे यह बात का साक्षात्कार हुआ कि ज्ञान की अगर खोज करनी है तो आ जाओ मधुबन लोग कभी कभी वनों में जाकर के एकांत वास में स्वाध्याय करते थे तो अब बाबा ने हमारे लिए मधुबन बनाया है यह मधुबन एक विशाल है बेमिशाल है और यहाँ परमात्मा का साक्षात्कार होता है पहले तो इस सब देखने के बाद एक अनुभूति अंदर होती है और अनुभूति जो जितना हम देखते जाते हैं उतना अधिक हम उस गहराई में चलते चले जाते हैं और अल्टीमेटली हमें यह कहना पड़ता है कि यह कार्य किसी मनुष्य का नहीं है यह कार्य सचमुच भगवान स्वयं करा रहे हैं अब यहाँ आने के बाद मुझे जब पता चला कि भगवान स्वयं उस भगवान शिव बाबा जो ऑल माइटी ऑल पावर है उस तो शिव बाबा ने हमारे ब्रह्मा बाबा को यहाँ सेलेक्ट किया और उनके ही तन में प्रवेश करके नई दुनिया, का का कर दुनिया है हमने यहाँ पे मैं स्वर्ग का नाम तो शास्त्रों में सुना हूँ पढ़ा हूँ लेकिन जब मैं इस भारत वर्ष के इस माउंट आबू शांति बन और पांडव भवन को तो जब देखा तो लगा कि सचमुच अगर कोई स्वर्ग इस धरती पर हो सकता है तो वह शांति बन और पांडव भवन है जीवन में विश्वविद्यालय तो बहुत है जहां पर कि लोगों को शास्त्रों का ज्ञान दिया जाता है किताबी दुनिया है वो लेकिन जहां पर आध्यात्मिक दुनिया है एक ऐसा ज्ञान जिससे मनुष्य बनाने का काम होता है दैट इज कॉल्ड द आर्ट ऑफ मैन मेकिंग और आज के जो विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी है वहाँ पर धन को कैसे कमाया जाए इसका ज्ञान दिया जाता है तो वह ज्ञान अधूरा है वह ज्ञान कुछ हद तक तो हमें मदद कर सकता है परंतु अल्टीमेटली वो फेल्योर है जब तक अच्छे मनुष्य का निर्माण नहीं होगा तब तक यह हमारी जो दुनिया है जिसमें हम रहते हैं वह बेकार साबित होगी अनेकता में एकता का पाठ यह पढ़ा रहा है हमारा ईश्वरी विश्वविद्यालय और हम सभी एक ही ईश्वर के संतान हैं और अगर कोई ईश्वर है तो वह ईश्वर प्रजापिता ब्रह्मा बाबा के तन में अवतरित हुआ गॉडली नॉलेज सभी भाई बहनों को दिया जा रहा है और उनके भविष्य का निर्माण हो रहा है आज यह संगम युग आ गया है इस युग के बाद सतयुग आने वाला है ये उसकी भूमिका है उसकी तैयारी है जब तक हमें तैयार होना है सो so यहाँ आने के बाद हमें सारे भाई बहन को यहाँ पे सेवा दे रहे हैं बहुत मृदुभाषी हैं और सचमुच ईश्वरीय ज्ञान पे चल रहे हैं बाबा के प्यारे हैं तो सचमुच हमारे भी ये प्यारे हैं तो सब लोगों ने मेरा बहुत सम्मान किया बहुत प्यार दिया और उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद कि पहली बार मैं स्टूडियो में आया और उन्होंने हमें इतने सम्मान के साथ हमारा परिचय लिया और आप सब तक भी इस मैसेज को पहुंचाया इन सभी भाई बहनों का मेरा बारंबार बहुत बहुत धन्यवाद ओम शांत